नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको पेंटाकॉप टीएम साइरप के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। सब्सक्राइब करते टाइम बेल का आइकॉन दबाना ना भूलें, क्योंकि मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो ये जो पेंटाकॉप टीएम साइरप मार्केट में आता है, बायोनोवा कंपनी का आता है, जो कि एक जानी मानी कंपनी है। ये 100 ml के बॉटल के पैक में आता है, जिसकी कीमत रहती है 85 रुपीज़, यानी 85 रुपये। तो पूरी जानकारी लेंगे, दवा क्या चीज़ के लिए चलती है, इसका यूज़ कैसा करना है, इसका इफेक्ट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है। सबसे पहले ये दवा डॉक्टर के सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेनी चाहिए। ये दवा आपके नज़दीकी केमिस्ट के दुकान में, मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएंगी। इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे, क्या कंटेंट कंपनी ने इसके अंदर डाले हैं। दोस्तों, इसके अंदर एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, टर्बिटोलाइन सल्फेट 1.5 mg, ग्यूआफेंसिन 50 mg and menthol 1 mg. Each 5 ml contain this content. इसके यूजेस के बारे में देखेंगे, क्या चीज़ के लिए चलती है। तो ये जो पेंटाकॉप टीएम साइरप मार्केट में आती है, मेनली ये दवा आपको कुछ खांसी की तकलीफ़ है, खांसी से जुड़े जो तकलीफ़ है, गले में खराश है, सर्दी है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए दवा मेनली दी जाती है। यानी अगर आपको प्रोडक्टिव कफ एसोसिएटेड विथ ब्रोंकोस्पासम उसकी शिकायत है, कुछ ब्रोंकाइटिस की शिकायत है, ब्रोंकियल अस्थमा की अगर आपको शिकायत है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज है आपको, या फिर आपको चेस्ट कंजेशन की शिकायत है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए दवा दी जाती है। इसको कफ साइरप भी बोला जाता है। ये अगर आपको कुछ इरिटेटेड थ्रोट है तो उसको सूथनेस करने के लिए दवा दी जाती है। जो आपको गले में खराश है, उसको खराश मिटाने के लिए दवा दी जाती है। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में देखेंगे, दवा से आपको क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। ये दवा की वजह से आपको पाल्पिटेशन जैसी शिकायत हो सकती है, आपको डिजीनेस आ सकता है, आपको हेडेक की शिकायत हो सकती है। ये दवा की वजह से आपको नॉसिया एंड वोमिटिंग की शिकायत हो सकती है। ये दवा की वजह से आपको स्वीटिंग आ सकता है, या फिर मस्कुलर क्रैम्प भी आ सकता है। और भी कुछ साइड इफेक्ट, रिएक्शन, एलर्जी आपको नज़र आती है तो आपके नज़दीकी डॉक्टर से आप मुलाकात कर सकते हैं। इसके डोसेस के बारे में देखेंगे, कैसा लेना है। इसको जनरली 10 ml ट्वाइस या थ्राइस अ डे, आपके डॉक्टर के सलाह के अनुसार आप इसका डोज एडजस्ट कर सकते हैं। तो मेनली 10 ml दिन में से 2 या 3 बार आप इसको ले सकते हैं, आपके खांसी के अनुसार। बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है दोस्तों। जिनको खांसी की शिकायत है, आप बहुत सारे दवा यूज़ कर चुके हैं, आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, बार बार खांसी अस्थमा की शिकायत है, तो एक बार इसको ट्राई करिए, बहुत बढ़िया रिजल्ट है। ऐसे ही आने वाले बहुत से प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।